بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقال الله عز وجل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال عليه الصلاة والسلام إن الله لا يقبض العلم انتزاعًا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبقوا عالمًا اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا صدق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. عزیز دوستو اور پیارے ساتھیو اور خواتین اسلام ماؤں اور بہنوں, میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کے بارگاہ میں شکریہ بجا لاتا ہوں کہ وہ ہم اور آپ کو ان مبارک مجالس میں جمع کرتے ہوئے آ رہا ہے, اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جیسے ہم اور آپ کو اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے اسی طریقے سے ہم تمام کو جنت الفردوس میں جمع کریں, آمین یا رب العالمین. اللہ کے فضل و کرم سے گزشتہ کے کئی مجالس جس میں ہم بڑے بڑے محدثین کی زندگیاں سنتے ہوئے چلے آ رہے ہیں, ہم نے سب سے پہلے ائمہ اربعہ کی زندگی سنی جس میں امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام الشافعی اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اجمعین, ان کی زندگیاں سنی اور ان کی زندگیاں میں ہمارے لیے کیا نصیحتیں رکھی گئی ہیں اسے ہم نے اخذ کیا. اس کے بعد ہم محدثین کا سلسلہ شروع کیے جس میں سب سے پہلے امام بخاری کے تعلق سے ہم نے سنا, اور کل کے مجلس میں ہم لوگوں نے امام مسلم کی زندگی کو ہم نے سماعت فرمایا. انشاءاللہ آج ہم ابو داؤد السجستانی رحمہ اللہ کی زندگی آپ کے سامنے عرض کریں گے. امام ابو داؤد, ان کا نام ہے سلیمان بن اشعث, یہ سجستان میں پیدا ہوئے, سجستان یہ ساؤتھ افغانستان میں پڑتا ہے, بہت مشہور بستی ہے اور ایک زمانے میں بڑے بڑے محدثین اس علاقے سے نکلے ہیں, اور امام ابو داؤد جو ہے اس بستی میں پیدا ہوئے 202 ہجری میں. پیدا ہونے کے بعد چونکہ قدرتی طور پر مالدار تھے, ان کی زمینیں تھیں, انہوں نے ان تمام زمینوں کو لوگوں کے پاس دے دیا, اپنے رشتے داروں کے پاس دے دیا, صرف ماہانہ چند پیسے لیتے تھے جس کے ذریعے سے اپنی زندگی گزارتے تھے, اور جب ان کی عمر 18 سال کی ہوئی انہوں نے اپنی بستی کو چھوڑا, بصرہ میں جا کر سیٹل ہو گئے. بصرہ ایک مشہور بستی ہے عراق کے اندر جہاں تمام محدثین جمع ہوتے ہیں, اور وہاں جانے کے بعد ان کی شہرت کو چار چاند لگ گئے, بہت مشہور ہوئے, اور خاص طور پر یہ امام احمد بن حنبل کے شاگرد تھے. کل ہم نے سنا امام مسلم امام بخاری کے خاص شاگرد تھے, آج آپ یہ سنیے ابو داؤد رحمہ اللہ یہ امام احمد کے خاص شاگرد تھے, امام احمد کے ہر مجلس میں رہتے تھے. امام احمد بن حنبل گویا کہ ابو داؤد کو بنائے ہیں, اگر امام احمد بن حنبل نہ ہوتے امام ابو داؤد نہ ہوتے. تو امام ابو داؤد کے تعلق سے ڈھیر سارے علماء نے جو ہے ان کی تعریف کی ہے, کہا جاتا ہے کہ یہ جب بھی لباس سلاتے تو ان کے ایک لباس کی ایک آستین بڑی ہوتی, ایک آستین بالکل نارمل ہوتی. لوگ پوچھتے کہ بھائی یہ آستین کیوں بڑی ہے, کہتے ہیں کہ کتابیں رکھنے کے لیے, کہتے ہیں کہ کتابیں رکھنے کے لیے, آدمی جب بھی جائے اپنے پاس کتاب رکھے. جی یہ محدثین علماء کا طریقہ ہے کہ جب بھی جائے اپنے پاس کتاب رکھنا ہے, بغیر کتاب کے سفر کرنا حرام ہے ان لوگوں کے پاس. جی جائز نہیں ہے, آدمی سفر کرے تو ساتھ کتاب رہے, بغیر کتاب کے رات اور دن نہیں ہوتا. ایک آپ محدث کہتے ہیں کہ مغرب کے وقت مجھے کتاب ملی, مغرب کے وقت مجھے ایک کتاب ملی, اب چونکہ رات کا وقت تھا سفر میں تھا تو میں مجبوراً سونا پڑا, لیکن رات بھر نہیں سوا اس وجہ سے کہ مجھے اس کتاب میں کیا ہے معلوم ہو جائے.
किताब खोलकर पढ़ने का नहीं मौका मिला तो फजर तक मैं बिस्तर में लौटता रहा, जो फजर हुई तो किताब खोलकर देखा तो राहत मिली। जी इस तरीके से थे हमारे उलमा और मुहद्दिसीन। तो इमाम अबू दाऊद की एक आसीन बड़ी होती थी ताकि उसमें किताब पैक कर सके, जाए तो साथ अपने साथ किताब रखें। और एक बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जैसे नबी दाऊद को लोहा मुलायम कर दिया। जी अल्लाह ताला कुरान में कहता है وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِ مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ کہ ہم نے داؤد کو یہ جو لوہا ہے اسے ملائم کر دیا۔ جی وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ ہم نے جو ہے داؤد علیہ السلام کو جو جہاد میں زرہ پہنتے ہیں لوہے کا وہ بنانے کا علم ہم نے سکھایا داؤد کو۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے قرآن میں تو داؤد کو اللہ تعالیٰ نے لوہا آسان کر دیا تو اس کے ذریعے سے وہ ڈھیر سارے ہتھیار بنائے، ڈھیر سارے زرے بنائے اور لوہے کو جو ہے اپنی زندگی میں لے کر آئے۔ ایسے معلوم ہوتا ہے اس سے پہلے لوگ لوہا استعمال نہیں کرتے تھے لیکن داؤد نے ایسا کیا کہ لوگ جو ہے لوہا استعمال کرنے لگے۔ تو کہتے ہیں محدث کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے نبی داؤد کو لوہا آسان کر دیا اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ابو داؤد کو احادیث آسان کر دی۔ یہ حدیث کا فن ان کو بڑی آسانی سے اللہ تعالیٰ نے دے دیا اور حدیث کے فن میں ان کو غیر معمولی مہارت دی۔ ایک بہت بڑے محدث ہیں جن کا نام امام زکریہ، وہ کہتے ہیں کہ اسلام کے اساس دو کتابوں پر ہے، اسلام کے اساس دو کتابوں پر ہے، ایک اللہ کی کتاب اس کی شرح سنن ابی داؤد۔ ایک بہت بڑے محدث ہیں، ان کے پاس لوگ جا جا کر پوچھے، بولے کہ مولانا اگر سفر کرے تو ساتھ کیا کتاب رکھے، سفر کرے تو ساتھ کیا کتاب رکھے؟ تو محدث بولے کہ اگر تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی کتاب کا اچھا نسخہ ہے، اچھے خط کا اچھا نسخہ ہے اور اس کے بعد سنن ابو داؤد ہے، یہ تمہارے لیے کافی ہے۔ ایک بہت بڑے مجاہد ہیں، موحدین، ان لوگوں کی حکومت تھی الجزائر میں، الجزائر مغرب میں لوگ حکومت کرتے تھے موحدین، اور یہی لوگ جو ہے اسپین کو گرتے ہوئے بچائے دوسری مرتبہ، بہت بڑے اچھے لوگ ہیں۔ تو ان کا ایک بہت بڑا بادشاہ تھا جس کا نام تھا عبد القوی، یہ کہتا تھا کہ ہمارے پاس زندگی جینے کے تین اصول ہیں، ہمارے پاس زندگی جینے کے تین اصول ہیں، سب سے پہلا اصول اللہ تعالیٰ کی کتاب، دوسری اصول سنن ابو داؤد، تیسرا اصول یہ تلوار، یہ تین سے جو ہے ہم زندگی گزارتے ہیں۔ تو جو ہے دوسری چیز میں جو ہے سنن ابو داؤد ہے۔ اور ایک بہت بڑے محدث کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ دین کی حفاظت، یہ احادیث کی حفاظت چار لوگوں کے ذریعے سے کی، ایک امام بخاری، ایک امام مسلم، ایک امام ابو داؤد، ایک امام نسائی، جن کی زندگی انشاءاللہ بعد میں آپ کے سامنے آئے گی۔ ایک بہت بڑے محدث ہیں جن کا نام موسیٰ بن ہارون ہے، وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں سب سے بہتر آدمی جس کے ساتھ میں اپنی زندگی گزارا وہ ہے امام ابو داؤد۔ ہر فن میں، علم میں لے لیجیے آپ، عمل میں لے لیجیے آپ، عبادت میں لے لیجیے آپ، لین دین میں لے لیجیے آپ، تجارت میں لے لیجیے آپ، ہر مسئلے میں ان کو کبھی بھی غلطی کرتے ہوئے، گناہ کرتے ہوئے میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا جبکہ ان کے ساتھ بسل رہے ہیں۔ اور حدیث کی جو ہے معلومات حاصل کرنے کے ان کے پاس خواہش دیکھیے۔ ایک مرتبہ جو ہے جب مجلس چل رہی تھی، ایک مسئلے میں اختلاف ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، آ کر بولے اللہ کے رسول آپ بیر بضاع، بیر بضاع ایک چھوٹا کنواں تھا مدینے کے اندر، بیر بضاع کا پانی استعمال کرتے ہیں، اس سے آپ وضو کرتے ہیں، جبکہ میں نے دیکھا ہے، صحابی کہتے ہیں کہ اس کنویں میں لوگ لا کر غلاظت ڈالتے ہیں، جی بعض عورتیں جو ہے اپنے گلیز کپڑے لا کر اس جو ہے کنویں میں ڈالتی ہیں، میں نے آپ کو دیکھا ہے کہ آپ اس کنویں کا پانی استعمال کرتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ پانی کبھی بھی نجس نہیں ہوتا، پانی کبھی بھی نجس نہیں ہوتا۔ تو اختلاف یہ ہو گیا تھا کہ یہ جو کنواں ہے یہ کتنا بڑا ہے، کیونکہ محدثین کے پاس اگر کنواں بہت بڑا ہو اس میں چاہے جتنی بھی غلاظت پڑے وہ پانی خراب نہیں ہوتا، آپ اسے وضو کر سکتے ہیں۔ پانی زیادہ ہو اگرچہ اس کا رنگ بدل جائے لیکن آپ کے لیے وہ پانی اچھا ہے۔ عام طور پر لوگ سوال کرتے ہیں جب بارش پڑتی ہے تو پانی زیادہ رک جاتا ہے، کیا مولوی صاحب اس میں جو ہے پڑھنا نہیں، پینٹ جا کے بدلا لے کے آنا یا پھر پینٹ پوری دھونا، جی بہت پریشانی ہوتی ہے ان لوگوں۔ فتویٰ یہ ہے کہ کوئی نہیں، آرام سے آپ جو ہے وضو کریں، نماز پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو پانی ہے بارش کا پانی ہے اور یہ پانی بہت زیادہ ہے، سڑکوں میں کھڑتا ہے، بہت زیادہ ہے، تو اس میں جو چینجز آئے ہیں اسے نقصان نہیں پہنچاتے، اور اس کے اندر جو چینجز ہیں یہ نیچرل ہیں، قدرتی ہیں،
अगर पानी में कुदरती तब्दीलियां आ जाए, कुदरती चेंजेस आ जाए, वो पानी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सफर कर रहे थे, देख रहे हैं कि रास्ते में छोटा कुआं है जिसमें पानी है बिल्कुल मिट्टी के रंग का, आपके लिए जायज है कि आप उसमें वुज़ू कर सकते हैं, पानी पाक है, क्योंकि इसके अंदर जो चेंजेस है ये कुदरती है। तो बहरहाल अगर पानी ज्यादा हो, इसके अंदर चेंजेस तब्दीलियां आए, तो ये पानी नजिस नहीं कहलाएगा। अगर पानी कम है तो उसमें अगर तब्दीलियां आ जाए तो पानी नजिस कहलाएगा। तो कौन सा ज्यादा पानी, कौन सा कम पानी? अगर पानी जो है कुल्लतैन, एक बहुत बड़े जो है मदीने में हंडा, मतलब कुल्ले बोल के जो है बड़े बड़े जो है वेसल्स थे जिसे लोग इस्तेमाल करते हैं, अगर दो कुल्ले से अगर ज्यादा पानी हो, यानी 210 लीटर से अगर ज्यादा पानी हो, तो वो पानी नजिस नहीं होता। अगर उससे भी कम हो तो पानी वो नजिस होता है। तो बीर बुजा के ताल्लुक से इख्तलाफ ये पड़ गया था कि इसका पानी ज्यादा है या कम है, ये कुल्लतैन से ज्यादा है या कम है। तो इमाम अबू दाऊद बसरा से सिर्फ ये जानने के लिए मदीने का सफर करते हैं, सिर्फ ये जानने के लिए कि बिर बुदा कैसी है, ताकि मसला अच्छी तरीके समझ में आ जाए। मदीने का सफर करते हैं, बाकायदा आते हैं, आकर उस पूरे कुएं की जो है रिसर्च करते हैं और अपनी किताब में लिखते हैं कि कुआं ऐसा ऐसा है, इंच बालिश बालिश से बताते हैं कि कुआं का ये साइज है। तो इससे मालूम होता है कि इमाम अबू दाऊद के पास कितना एहतियात था, ये कोई मसले में जब तक नहीं बात करे जब तक उसका पुख्ता इल्म ना जाए। तो सिर्फ इस वजह से वो मदीने का सफर करते हैं और वापस आकर लोगों को सही मसायल बयान करते हैं। एक बहुत बड़े मौर्रिख हैं जिनका नाम इब्न खुल्लिकान, वो कहते हैं कि अबू दाऊद को अल्लाह ताला ने हर फन में महारत दी थी, हदीस में, तफसीर में, फिक में, तारीख में, सीरत में, नहू में, सर्फ में, फिक में, उसूल फिक में, हर फन के माहिर थे। ये बहुत कम लोगों को नसीब होता है। और इनके पास जो है, इमाम अबू दाऊद के पास बिदातियों से इंतहाई नफरत थी, चूंकि इमाम अहमद बिन हंबल के शाकिर थे, बिदातियों को पसंद नहीं करते थे। और बहुत बड़े मुहद्दिसीन हैं जिनके अंदर छोटी छोटी बिदातें हैं, इनके पास एहतियात यह है कि उन लोगों के पास से भी रिवायत नहीं करते। हालांकि इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम ऐसे लोगों से रिवायत ले लेते थे। अगर कोई मुहद्दिस आए उसके अंदर छोटी बिदात है, कीने में छोटा खोट है, तो इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम ले लेते हैं। लेकिन इमाम अबू दाऊद, देखिए इनके पास एहतियात ये है कि ये ऐसे लोगों के करीब भी नहीं भटकते। लोग आकर बोलते हैं कि फलां मुहद्दिस ये बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, इमाम अबू दाऊद बोलते हैं कि नहीं, मेरे नजर में नहीं, क्यों, इनके पास कीने में फलां मसला है, इसलिए मैं उनसे रिवायत नहीं करूंगा। तकरीबन अच्छे अच्छे मुहद्दिसीन की बहुत बड़ी लिस्ट थी जिनके अकीदे में छोटे मोटे बिगाड़ थे, जिसके वजह से उन्होंने उनको तर्क कर दिया। ये इमाम अबू दाऊद की सुन्नत पर जे पुख्तगी और बिदात से नफरत पर दलील है। और इमाम अबू दाऊद कहते हैं कि पूरी दीन के असास, वही जो किताब लिखे हैं जिसमें 4000 अहादीस है, और इसमें तकरीबन 1000 अहादीस बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, और बकिया अहादीस अक्सर और बेशतर सही है और बाज़ ज़ईफ़ हैं। बुखारी मुस्लिम ऐसी किताबें हैं जिसमें ज़ईफ़ ही नहीं है। 4000 अहादीस है इनकी किताब में अबू दाऊद के, और ये 4000 अहादीस ये कहते हैं कि मैंने 500,000 अहादीस से निकाला है, 500,000 अहादीस से मैं 4000 अहादीस को निकाला हूं। और हदीस की किताब लिखने के बाद अहमद बिन हंबल के पास जाकर दिए, रहिमहुल्लाह अजमईन। अहमद बिन हंबल जो है खोलकर इस किताब को देखे, कई दिन तक देखते रहे, हर गोशे को देखा, और उसके बाद बोले कि अबू दाऊद की किताब सबसे बेहतर किताब है, और अपने तलबा से कहते थे कि हर आदमी इसका एक नुस्खा निकालें अपने पास रख लें। तो एक वया कि अहमद बिन हंबल की तरफ से सर्टिफिकेट मिल गई। तो इमाम अबू दाऊद कहते हैं कि ये सब अहादीस में जमा किया हूं, अगर आप मुझसे पूछें तो मैं कहूंगा कि पूरी दीन के असास सिर्फ 4 अहादीस में है। अगर आपको 4 अहादीस मालूम है तो समझिए कि आपको दीन के असास मालूम है। क्या क्या अहादीस है? कहते हैं कि सबसे पहले हदीस, इन्नमल आमालु बिन्नियात, तमाम आमालों का दारोमदार नीयतों पर है, नीयत की बुनियादी हदीस, ये सबसे पहले हदीस। दूसरी हदीस, मिन हुस्निल इस्लामिल मरई तरकुहु मा ला यानी, सबसे बेहतरीन मुसलमान वो आदमी है जो ऐसे मौजूआत में दखल अंदाजी नहीं करता जिससे इसे कोई ताल्लुक नहीं है। जी अपने तौर से है, दूसरे मसाइल में दखल अंदाजी करना
उसमें जो है घुसना, इसमें परेशानी करना, ये नेक मोमिन नहीं करता, नेक मुसलमान नहीं करता। दूसरी हदीस, तीसरी हदीस, अल हलाल बयिन व हराम बयिन व बैनहुमा उमूर मुश्तबिहात ला यअलमुहुन्ना कसीरुन मिनन नास। तीसरी बुनियादी हदीस ये है कि हलाल वाज़ह है, हराम वाज़ह है, ये दोनों के दरमियान चंद ऐसे मसाइल हैं जिनके ताल्लुक से शक है। और मुत्तकी परहेजगार का रवैया यह होता है कि इन मुश्तबिहात को, इन शक वाली चीजों के करीब ही नहीं भटकता। अगर कोई आदमी इन मुश्तबिहात, इन शक वाली चीजों के करीब भटके, इससे अपने दावन को, अपने दामन को मुलव्वस कर ले, तो ये अनकरीब बुराई में गिर जाएगा, हराम में गिर जाएगा। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ये जो हराम चीजें हैं ये अल्लाह ताला के बयान करदा हुदूद हैं। अगर कोई आदमी ये हुदूद, ये बाउंड्रीज के करीब भटके, तो खदशा ये है कि वो फिसल कर ये बाउंड्री के अंदर चले जाएं। जैसे एक आदमी है चरवाहा, उसके पास उसके बकरियां हैं, वो अपने इलाके में बकरियों को चरा रहा है, लेकिन ये बकरियां चरती हुई एक दूसरे आदमी के इलाके के करीब भटक रही हैं, और जरूर भी जरूर खदशा यह है कि थोड़ी देर में वो लोग वो इलाके में दाखिल हो जाएंगे जहां जाना उन बकरियों के लिए जायज नहीं। तो बिल्कुल वो आदमी जो हराम के करीब भटकता है, हराम नहीं, हराम के करीब भटकता है, कहता है कि बैंक में लोन मिल रहा जी, 40 दिन के बाद आपको जो है इंटरेस्ट है, 40 दिन तक आपको इंटरेस्ट नहीं, तब तक जो है अरेंज कर लेंगे, तब तक कोई मसला तय कर लेंगे, तो जो भी ये कहकर गए हैं सब इसमें मुलव्वज़ हुए। एक आदमी आप बताइए जो इसमें मुलव्वज़ नहीं हुआ, ढेर सारे लोग गए बोले कि नहीं 40 दिन में खत्म कर लेंगे, लेकिन गए जरूर भी जरूर फंस गए। ये शैतान की तरफ से जो है शिकंजे है, और ये लोग जो है जो बिजनेस बैंकर्स हैं, ये लोग जानते हैं इंसान के नफ्सियात को, कैसे लोगों को लाकर सूद में फंसाएं जी। 1000 आदमियों को सूद देते हैं, उसमें से 10 आदमी भी सूद फेर दे तो इनका असल मिल जाता है। 1000 लोगों को देते हैं, 10 लोग उन पर जो सूद है उसे वो लोग फेर दे तो इनके लिए काफी है, इसमें इनके लिए ढेर सारे फायदे हैं। तो लोगों को जो है खुल्लम खुल्ला सूद देते हैं, और बास लोग जो सूद से डरते हैं उन लोगों को इस तरीके से खींचते, कहते हैं कि आपके लिए फला इतना जो है 30 दिन है, आपके लिए 40 दिन है, आपके लिए 25 दिन है, लेकिन जो भी गए सब फंस गए जी। सिगरेट इस ना भाई, क्या ही मसला नहीं, हराम बोल के काम भी नहीं है, बीड़ी हराम बोल के क्या भी नहीं, एडजस्ट कर ले सकती, कभी कभार एक पी ले सकती है, लेकिन जो ये पीता है अनकरीब जरूर भी जरूर शराब पिएगा। और शराब ऐसी बला है, आदमी पीने के बाद हर किस्म की बुराइयां करता है। कहा जाता है कि एक बस्ती में बहुत बड़े मुत्तकी थे, लोगों से जो है बाज लोग चैलेंज करते थे, कहते थे कि आदमी को बहका नहीं सकते, ये आदमी बिल्कुल परफेक्ट है। तो लोग गए एक ऐसी औरत को पकड़े जो बच्चलन थी, उसके पास बोले कि अगर तू उस आदमी को गुमराह कर दे हम तुझको इतना पैसा देंगे। औरत बोली आसान काम है। औरत जो है उस आदमी के पास कह रहा भेजी कि आप मेरे पास आए, वो आदमी बोले कि मैं किसी के पास मिलता नहीं, लेकिन बोली कि एक मरतबा आप आ जाइए, आपसे मसला पूछना चाहती हूँ। मसले के नाम लिए तो फिसल गए, वो सीधा घर चले गए, वो घर में दाखिल हुए, दरवाजा बंद कर ली, बंद कर लेके बोली कि जो चलो। वो बोले कि मैं अल्लाह ताला से डरता हूँ, कुछ भी नहीं करूंगा। तो औरत बोली कि अच्छा ठीक है, कुछ भी ना करो, कम अज कम सिर्फ एक सीट पी लो बस जी, ज्यादा नहीं। सही वाक्य है बनी इसराइल। वो आदमी जब देखे कि कुछ भी मसला नहीं है, और उन लोगों के पास शराब पीना जो है बनी इसराइल में जायज था, तो साहब लिए एक गुट पिए। कहा जाता है कि गुट पीने के बाद वो आदमी ने जिना किया, सुअर का गोश्त खाया, हर काम किया। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अल-खम्रु जुम्माउल इस्म, ये जो शराब है तमाम कसम की बुराइयों का जड़ है। तो ये कैसे शुरू हुआ, यही मामली बीड़ी सिगरेट से। तो बुराइयों के करीब भटकना बुराइयों में गिरने का 100% कंफर्मेशन है। ये मत समझिए कि मैं करीब हूं नहीं गिरूंगा। इसलिए अल्लाह ताला कहता है कुरान में या अय्युहल लजीना आमनू ला तत्तबिउ खुतुवात शैतान, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो शैतान के फुटस्टेप्स के करीब ही मत जाओ। ला तक़रबु ज़िना, जहां कहीं भी आप हुक्म देंगे करीब नहीं जाने का हुक्म है। कहीं भी नहीं कहा गया ला तस्दू ला तशरबुल खमर, नहीं, जिना के करीब ही मत भटको, शराब के करीब ही मत भटको, करीब ही मत जाओ। अब शैतान क्या करेगा, आपको सिर्फ करीब लाने की कोशिश करेगा, बस आप करीब आ जाए आप खुद गिर जाएंगे, आप खुद गिर जाएंगे। बहरहाल तो ये जो है तीसरी हदीस है जिसे इमाम अबू दाऊद कहते हैं कि शरीयत की असास अल हलाल बयिन व अल हराम बयिन।
चौथी हदीस, मन अमिन अमल लैस अलैहि अमरुना फहुव रद्द, को जो कोई भी आदमी ऐसा अमल करे जिसमें शरीयत की मोहर नहीं है वो अमल मर्दूद है, वो अमल मर्दूद है, असास है। हदीस बहुत ही बुनियादी असास है, इसके मुताबिक अमल कर ले आदमी बिदात में मुलव्वज नहीं होगा। जो आदमी बिदात से बच गया वो सुन्नत में रहेगा, जो आदमी सुन्नत में है उसके लिए इंशाअल्लाह फला और बहबूदी कन्फर्म है। तो कहते हैं अबू दाऊद, ये हजार अहादीस सब कुछ है, लेकिन आप चाहें तो मैं कहूंगा कि सिर्फ चार अहादीस है, इसमें आदमी अमल कर ले, इसे याद कर ले तो गया कि वो पूरी शरीयत का मुहाफिज बन जाएगा। ये इमाम अबू दाऊद का कौल है। इनके एक बेटे थे जिनका नाम था अबू बकर इब्न अबू दाऊद, ये भी बहुत बड़े मुहदीस थे, इनके ताल्लुक से भी बहुत बातें आती हैं। कहा जाता है कि एक मरतबा ये बसरा गए, लोग उनके सामने जमा हो गए, बोले कि मौलाना आप हदीस सुनाइए। बोले कि मेरे पास किताब नहीं है, मैं कैसे हदीस सुनाऊं। लोग बोले कि अबू दाऊद के बेटे हैं आप और आपको किताब की जरूरत है। तो जब लोगों ने ऐसा कहा तो गीरत आ गई। कहते हैं कि एक मजलिस में 30,000 अहादीस सुना, एक मजलिस में 30,000 अहादीस अपने हिस्से सुनाए, वापस बस्ती गए तो लोग जो है लिख रहे थे। लिखने के बाद लोग उनके पास नुस्खा भेजे, बोले कि आप जो 30,000 अहादीस बयान किए हैं इसमें 6,000 अहादीस ऐसे हैं जिसमें शक है, आपने गलती की है। वो लेकर चेक करते हैं, कहते हैं कि नहीं नहीं, ये 6 में 3 गलत मानता हूं, लेकिन 3 मैंने जैसे सुना वैसे सुनाया बस। यानी 30,000 में सिर्फ 3 में इनकी गलतियां हुई। तो तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह ताला ने इनको कैसे कुव्वत हाफिजा नसीब किया होगा। इमाम अबू दाऊद और इमाम अहमद बिन हम्बल, ये दोनों जो हैं जैसे बताया मैं, उस्ताद और शाकिर्द हैं, दोनों के दरमियान करीबी ताल्लुकात हैं। अबू दाऊद कहते हैं कि मैं जब भी इमाम अहमद बिन हम्बल को देखता हूं आखिरत याद आ जाती है, सबसे नेक आदमी वो है, सबसे बेहतर आदमी वो है जिसे आप देखें तो आपको अल्लाह याद आ जाए। आपने सिर्फ उसे देखा, आपको अल्लाह याद आ गया, इस्लाम याद आ गया, शरीयत याद आ गई, तो ऐसा आदमी सबसे बेहतर आदमी है जी, बेहतर आदमी है। ऐसे आदमी से दोस्ती रखना जरूरी है, ऐसा आदमी आपको नेकी की तरफ खींच कर लेकर जाएगा। तो इमाम अबू दाऊद कहते हैं कि मैं जब भी इमाम अहमद बिन हम्बल को देखता हूं मुझे अल्लाह याद आ जाती है। कभी कभार इमाम अहमद बिन हम्बल घर से निकलते हैं, एक चप्पल एक रकम का है, दूसरा चप्पल दूसरे रकम का, लोग कहते हैं कि हम इमाम साहब क्या आपने क्या कर दिया है, बोले कि छोड़ो भाई वो नहीं, दूसरा मसला बात पढ़ाओ, ये हदीस के ताल्लुक से पूछो जी। कभी कभार अपने घर से निकलते हैं, कपड़े ऐसे हैं कि जो है भूले नहीं है, लोग पूछते हैं कि क्या इमाम साहब आपकी हालत है, कहते हैं कि ये दुनिया की जो है चीजों से मुझसे बात मत करो। अबू दाऊद कहते हैं कि मैं इनके मजलिस में कई साल रहा, कभी भी दुनियावी मामलात में बहस करते हुए नहीं सुना। आदमी जबान खोलता है तो सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात है, जबान खोलता है तो आखिरत की बात है, जबान खोलता है तो शरीयत को कैसे नाफिज़ करे, दीन पर कैसे चले, यही बात करता है, दुनियावी बात नहीं। जी फलां से इतना खर्च गया हूं, फलां फंस गया है, फलां मामला अटका हुआ है, कोई रिकमेंडेशन चाहिए, नहीं। बड़े बड़े वक्त के अइमा, वक्त के बड़े बड़े गवर्नर्स वज़ारा इनसे मुलाकात करने की कोशिश करते हैं कि कभी भी करीब नहीं जाते। और उलमा का तरीका भी यही होता है, ये जो है उमरा के करीब गवर्नर्स के करीब नहीं जाते। सईद बिन जुबैर कहते हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे इंतहाई कुव्वत हाफिजा दे रखा था, और जब भी घर से निकलते कान में जो है पट्टी बांधकर निकलते। लोग पूछे कि मौलवी साहब क्या मसला है, बोलते कि जो भी सुनता हूं याद हो जाता है, जो भी सुनता हूं याद हो जाता है, महफूज हो जाता है, इसलिए मैं चाहता हूं कि सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनूं और कुरान सुनूं बस। वो कहते हैं कि एक मरतबा मुझे एक अमीर के जरिए से तोहफा मिला, मैंने कबूल कर लिया, काश मैं कबूल नहीं करता, जैसे कबूल किया पूरा हिफ्स पामाल हो गया जी, हिफ्स की पूरी कुव्वत चली गई। तो ये जो है दुनियावी लोगों के करीब नहीं होते मुहदीसीन। तो अहमद बिन हम्बल जो है इसमें सबसे अव्वल नंबर पर है। उसके बाद कहते हैं इमाम अबू दाऊद, मैं अहमद बिन हम्बल के मजलिस में रहा तो ढेर सारे मसाइल सीखा, और चंद मसाइल वो बयान करते हैं। कहते हैं कि एक मरतबा में बैठा था तो इमाम अहमद बिन हम्बल ने देखा कि चंद बच्चे चेस खेल रहे हैं, फौरन गए बोले कि बच्चों चेस मत खेलो ये हराम है, शतरंज मत खेलो ये हराम है, लेकिन बच्चे नहीं सुने तो उन्होंने उस चेस को लात मारा और बच्चों को भगा दिया। कहते हैं देखिए कैसे इमाम अहमद बिन हम्बल की खूबी यह है, दूसरे अइमा के दरमियान इमाम अहमद बिन हम्बल सहाबा के फतवों पर अमल करते थे, दूसरे अइमा कुरान हदीस और उसके बाद उनका इज्तिहाद, सहाबा के फतवे, ताबेईन के फतवे, उसका उतना एतबार नहीं होता है।
लेकिन इमाम अहमद बिन हम्बल की खूबी यह है कि अगर हदीस ना मिले, कुरान ना मिले, तीसरे नंबर पर सहाबा का फतवा, सहाबा का इज्तिहाद, अपने इज्तिहाद को बाद में लाते हैं, सबसे पहले सहाबा का इज्तिहाद, उन लोगों ने फला मसले कैसे समझा, उनका फतवा बिल्कुल सही है। कहा जाता है कि एक मरतबा मस्जिद में बैठे थे, दो आदमी आपस में लड़ लिए, एक बोला कि मैं आजाद दूंगा, दूसरे ने कहा कि मैं आजाद दूंगा, तो मसला यहां तक पहुंच गया कि लोग जमा हो गए, तो लोग अहमद बिन हम्बल के पास आए, तो अहमद बिन हम्बल बोले कि इनके दरमियान कुरा डालो, कुरान में जिसका नाम आएगा वही अजान देगा। यह काम साद बिन अबी वक्कास ने किया था इराक में। दलील देखिए, कहते हैं कि यह काम मैं जो बता रहा हूं यह अपनी तरफ से नहीं है, यह साद बिन अबी वक्कास का फतवा है। एक आदमी आकर पूछे इमाम अहमद बिन हम्बल से, यहूद और नसारा से मिलना, बैठना, उठना, बात करना कैसा है? इमाम साहब ने कहा हराम है, सिवाय अगर दीन की दावत देने का मकसद हो। दीन की दावत देने के लिए आदमी जाता है यहूद और नसारा के पास जाए, वरना उनके मजालिस में बैठना, उनके जो है फेस्टिवल्स में जाना आना बिल्कुल हराम चीज है, जायज नहीं है। एक आदमी आकर जो है एक पेचीदा मसला पूछा। क्या पेचीदा मसला? बोला कि एक औरत है ईसाई, लेकिन उसके पेट में बच्चा मुसलमान का है। औरत है ईसाई, पेट में बच्चा है मुसलमान का, अगर ऐसी औरत मर जाए इसे कहां दफन करें, ईसाई के कब्रस्तान में या फिर मुसलमानों के कब्रस्तान में? अगर ईसाई के कब्रस्तान में दफन कर दें तो मुसलमान ईसाई के कब्रस्तान में दफन कर दिया गया, क्योंकि पेट में बच्चा मुसलमान का है। अगर मुसलमानों की जगह इस औरत को दफन कर दिया जाए तो यह औरत ईसाई है, मुसलमान के कब्रस्तान में आ गई, कैसे मसला, क्या हल? अहमद बिन हम्बल ने बोला कि नहीं नहीं, बिल्कुल बॉर्डर में दफन करो इसे, बोले कब्रस्तान के बॉर्डर में दफन करो, ताकि जो है दोनों के बीच में सही फैसला हो जाए। और अहमद बिन हम्बल अबू दाऊद कहते हैं कि अकीदे के मसाइल में अहमद बिन हम्बल इतने पुख्ते थे कि आमतौर पर ये लोगों को काफिर नहीं कहते, लेकिन अकीदे के मसाइल में आ जाए और खासतौर पर ताल्लुक उसका अल्लाह की सिफात से हो जाए, कहते हैं कि आदमी काफिर है। कहते हैं कि अगर कोई आदमी अल्लाह को देखने का इनकार करे कियामत में, वैसा आदमी काफिर है। अकीदा यह है कि इंशाअल्लाह हम आखिरत में मरने के बाद अल्लाह को देखेंगे, ये हमारा अकीदा है, सही अकीदा यही है। दुनिया में देख नहीं सकते, ला तुद्रिकुल अबसार वहुवा युद्रिकुल अबसार वहुवा लतीफुल खबीर, ये दुनिया में है, लेकिन आखिरत में मोमिनीन का अकीदा है कि अल्लाह को देखेंगे। और हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं इन्नकुम लतरौना रब्बकुम ला तुज़ामुना फी रुयति, तुम लोग बिलाशुबा तुम्हारे खुदा को देखोगे, तुम्हारे अल्लाह को देखोगे, और जन्नत में सबसे अजीम लज्जत, सबसे अजीम मुता अल्लाह को देखना। सुभान अल्लाह, ये सिर्फ जन्नतियों के लिए है, इसीलिए आप जन्नत पूछे तो जन्नतुल फिरदौस पूछे, क्योंकि सबसे ऊंचा जन्नत है, उधर से अल्लाह ताला और वाज़ह नजर आएगा, दूसरे जन्नत नीचे होंगे। जन्नतुल फिरदौस ऐसी जगह है जहां से आप तुम्हारे रब को बड़ी अच्छी तरीके से देख सकते हैं। जी मोमिनीन के लिए जन्नत में सबसे अजीम लज़्ज़त क्या है? अल्लाह की तरफ देखना, अल्लाह की तरफ नजर पड़ना। ये सिर्फ जन्नतियों के लिए है, दोज़खियों के लिए नहीं है। तो ये अकीदा है हमारा, लेकिन बिदाती कहते हैं कि अल्लाह को देख नहीं सकते, चाहे दुनिया में हो आखिरत में हो, अल्लाह को देख नहीं सकते। तो अहमद बिन हम्बल कहते हैं अगर कोई आदमी कहे वो आदमी काफिर है, अगर कोई आदमी कहे कि अल्लाह को देख नहीं सकते दुनिया में नहीं आखिरत में नहीं, ये आदमी काफिर है। हालांकि ये लोगों को में कुफर का फतवा देना, तकफीर को आम करना पसंद नहीं करते थे, लेकिन अकीदे के मसाइल में बहुत शदीद थे, यही अबू दाऊद बताना चाहते हैं। और एक आदमी आकर बोला कि मैं कुरान के ताल्लुक से अकीदा यह है कि कुरान मखलूक भी नहीं है, गैर मखलूक भी नहीं है, कुरान मखलूक भी नहीं है, गैर मखलूक भी नहीं है, हमने सुना कुरान गैर मखलूक है, ये हमारा अकीदा है। लेकिन अगर कोई आदमी यह कहे कि कुरान मखलूक भी नहीं है, गैर मखलूक भी नहीं है, ऐसा आदमी भी काफिर है। अहमद हम्बल कहते हैं ऐसा आदमी भी काफिर है, उसे चाहिए कि वो कहे कि कुरान गैर मखलूक है। तो ये चंद वाकयात इमाम अबू दाऊद के, इमाम अहमद बिन हम्बल के साथ। अल्लाह ताला ने अबू दाऊद को हदीस का फहम बड़ा गहरा दिया था। एक हदीस की जो है शराह करते हुए कहते हैं कि एक सहाबी आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास कहते हैं कि अल्लाह के रसूल हम खाते हैं लेकिन पेट नहीं भरता। अबू दाऊद की रिवायत, हम खाते हैं लेकिन पेट नहीं भरता अल्लाह के रसूल, बरकत नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि तुम लोग ऐसा मालूम होता है तुम लोग अलग अलग खा रहे हो, पूरे मिल बैठ कर खाओ
पूरे मिल बैठ कर खाएंगे तो खाने में बरकत होगी। बस लोग कहते हैं बिल्कुल सही बोले आप बिल्कुल सही कहते हैं, सही बात है क्या, जब पूरे मिलकर बैठकर खाएं खाने में बरकत होती है। उसके बाद अबू दाऊद इस हदीस से मसला निकालते हैं, कहते हैं कि अगर आपको कोई आदमी दावत दे, आप जो है बिस्तर में बैठकर जो आदमी आपको दावत दिया है उसकी इजाजत का इंतजार करें। ऐसा ही नहीं बैठे शुरू हो जाए बिस्मिल्लाह, आप जो है जो आदमी आपको दावत दिया है उसकी इजाजत का इंतजार करें, क्योंकि अगर उसने इजाजत दी दी तो इंशाअल्लाह उसकी भी बरकत आपको खाने में मिल जाएगी। अगर उसने आपको इजाजत नहीं दी, सिर्फ आप खा रहे हैं, उसके बरकत से तुम महरूम हो गए। ये अबू दाऊद का इस्तिंबात है इस हदीस से, और ढेर सारे मसाइल हैं, मैं इसी से अपनी बात खत्म करता हूं। और अल्लाह से दुआ करता हूं कि हमने जो भी कहा है जो भी सुना है इस पर अमल करने की तौफीक बख्शे। अबू दाऊद रहिमहुल्लाह की जिंदगी से नसीहत, जिंदगी से नसीहत यह है कि आदमी अल्लाह ताला से डरे, अल्लाह ताला उसे ढेर सारे मालूमात सिखाएगा। दूसरी नसीहत यह है कि आदमी अहादीस को पढ़ते वक्त उसके अंदर जितने भी फायदे हैं उस पर गौर करें। हदीस पढ़ रहा है आदमी, ऐसे पढ़ता हुआ चले जा जाए, हदीस पढ़कर इसमें क्या क्या फवायद निकाल सकते हैं, इसमें हमारे लिए क्या फायदे हो सकते हैं, इस पर गौर करें। अगर बात नहीं समझ में आए तो अहले इल्म से पूछें। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमको मज़ीद तौफीक दे। हज़ा बिल्लाह तौफीक व सल्लल्लाहु अलैहि नबीना मुहम्मद। सवाल यह है कि शैतान के पास कौन सी चीज में फूट डालना ज्यादा पसंद है और इसे बचने के लिए नसीहत करें। जज़ाकअल्लाह खैर। सही मुस्लिम की रिवायत है कि शैतान अपने तख्त को पानी में डालता है समंदर में और अपने एजेंट्स को जमीन में भेजता है, वो लोग जाते हैं जमीन में फितना बर्पा करते हैं। एक आदमी आकर कहता है, एक शैतान आकर कहता है कि मैं फला आदमी को जो है फला मसले में फंसा दिया, फलाओं को मैंने शराब पिला दिया, तो इब्लीस कहता है कि हाँ ठीक है चलेगा, नहीं बड़ा काम नहीं है परवाह नहीं चलेगा। एक दूसरा आदमी आकर कहता है कि मैंने फलाओं को फला मसले में फंसा दिया, फलाओं को ऐसा कर दिया, इब्लीस कहता है कि ठीक है चलेगा। लेकिन एक आदमी आकर कहता है, मतलब एक शैतान आकर कहता है कि मैं मियां बीवी के दरमियान फूट डाल दिया, शैतान कहता है कि वाह क्या काम किया तू, तुझे बाजू बैठने का काबिल, उसे बुलाकर बाजू बिठा लेता। तो मालूम यह हुआ कि शैतान जो है मियां बीवी के दरमियान फूट डालने में बहुत आगे रहता है, क्योंकि माशरे का इस्तेवार, माशरे का इस्तेहकाम घरेलू जिंदगी से होता है, और घरेलू जिंदगी में मियां बीवी के दरमियान के ताल्लुकात सबसे अहम हैं। अगर इसमें दरारें पैदा हो जाएं, इसमें शिगाफे पड़ जाएं, तो पूरे के पूरे माशरे में दरारें पड़ जाएंगी। तो शैतान जो है इस चीज को बहुत अहमियत देता है, तो इसलिए आदमी एहतियात से रहे। इसलिए अहादीस में ढेर सारे मसाइल बयान किए गए जिससे आदमी के दिल में शक ना आए, औरत और मर्द के दिल में शकूक ना आए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बहुत उबारा है, अगर औरत तुमको पसंद आए तभी जिंदगी गुजारो। बाज हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी नसीहत की है कि अगर औरत पसंद नहीं आए तब भी जिंदगी गुजारो, हो सकता है कि कोई ना कोई गोशे तुमको पसंद आ जाए। अक्सर चीजें पसंद नहीं है लेकिन कोई ना कोई ऐसी अच्छाई उस औरत के अंदर जरूर होगी जो तुमको पसंद आ जाए। तो मियां बीवी के ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत उबारा है, और यहां तक कह दिया कि खैरुकुम खैरुकुम लियहली व अना खैरुल लियहली, कि तुम में से बेहतर आदमी वो है जो उनके घर वालों के लिए अच्छा है, यानी खासतौर पर बीवी बच्चों के लिए अच्छा है, और मैं मेरे बीवी बच्चों के लिए सबसे बेहतर आदमी हूं। वल्लाहु आलम।